आँख बंद करो, मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ। ठीक है। खोलना मत आँख। टन टन। ये किसके लिए है? तुम दोनों के लिए है, तुम दोनों चलाना। ठीक है। चल जा, ये मेरे लिए आया है, इन दोनों के लिए आया है। ये साइकिल बड़ी है और बड़ा मैं हूँ, तो ये मेरे लिए आई है। जा यहाँ से। उसको क्या बोल दिया था तुमने, गुस्सा हो गई? मैंने कुछ नहीं बोला भैया। चल उसे अब ढूंढ। और ये भैया। हाँ चल। तो यहाँ क्या कर रही है? क्या हुआ? मुझे साइकिल चाहिए। तो लाया हूँ ना साइकिल। तो भाई के लिए लाई। हाँ तो तुम दोनों चलाना ना। नहीं, मुझे नहीं साइकिल चाहिए। चल अच्छा उतर लेके आता हूँ। पहले लिए आइए तब मैं उतरूंगी। अबे उतर जा, लेके आता हूँ बोल रहा हूँ ना। जब तक नहीं लाएंगे तब तक नहीं उतरूंगी। अच्छा ठीक है, लेके आता हूँ, आराम से बैठी रहना। तू इसे देखते रहना, मैं लेकर आता हूँ। मिली साइकिल लाती है कि नहीं देखने के लिए